हर रात तहज्जुद के वक्त अल्लाह पहले अर्श पर आता है और पुकारता है कि कोई है मुझसे दुआ मांगने वाला कि मैं उसकी दुआ कबूल कर लूं। कोई है मुझसे मांगने वाला कि मैं उसे दे दूं। कोई है मुझसे बख्शिश तलब करने वाला कि मैं उसे बख्श दूं। तो अगर आपकी कोई भी ख्वाहिशें हों तो आप तहज्जुद में उठकर अल्लाह से दुआ मांगिए, क्योंकि अल्लाह तहज्जुद के वक्त मांगी गई दुआ को ज़रूर कबूल करता है।